कल नीतीश कुमार जी मुंबई में आएंगे। शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे जी के साथ मातोश्री में उनकी मुलाकात है 1 बजे। लगभग 1.5 या 2 घंटे तक वो मातोश्री पर रहेंगे। मैं इतना ही बोल सकता हूं। और जो प्रयास नीतीश कुमार जी ने शुरू किया है देश के सभी विपक्षों को एक साथ लाने का, उसमें उद्धव ठाकरे जी भी शामिल है। चलो, धन्यवाद।